रेगिस्तान में एक किसान अर्जुन और उसका दोस्त चिंटू रहते थे। दोनों ने मिलकर एक सुंदर सा घर बनाया, रेत और पत्थरों से। मेहनत कई दिनों तक चली, लेकिन एक दिन अचानक काले बादल छा गए और तेज बारिश शुरू हो गई। देखते ही देखते बाढ़ आ गई और उनका घर बह गया। दोनों चुपचाप पानी को देखते रहे। फिर अर्जुन बोला, चिंटू, घर तो चला गया, लेकिन हम तो साथ हैं। चिंटू मुस्कुराया और बोला, चलो फिर से बनाते हैं, इस बार थोड़ा ऊंचा। और चिंटू रोने लगा क्योंकि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए।